हेलो गाइस, मैं हूँ समीर। मैं मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगती है? मैं सॉन्ग पर वीडियो बनाता हूँ, तो आप लोगों को आई होप मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लेना आप लोग। ऐसे ही आप लोगों को मेरी वीडियो देखने को मिलती रहेगी। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की वजह से मैं आगे बढ़ पाऊँगा। तो गाइस, मेरी वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगती होगी तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो लाइक कर देना। गाइस, मैं सहारनपुर से बिलोंग करता हूँ, ज़िला सहारनपुर। तो गाइस, आप लोग सब ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सपोर्ट करना, मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करना, इसलिए मैं आगे बढ़ पाऊँगा।